Hello students, welcome to anandsironline.com. So today we will be doing differential equation and we will be starting with exercise 9.4. Mr. Yuvraj, are you ready? Yes, sir. Question number one, we are given dy by dx equals to 1 minus cos x upon 1 plus cos x. Aur hame nikalna kya hai? हमें इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन निकालना है, जनरल सॉल्यूशन निकालना है, फाइंड द जनरल सॉल्यूशन। तो हम क्या करते हैं इसमें, हम इंटीग्रेशन का यूज करेंगे, लेकिन उसके पहले हम क्या करेंगे कि वी विल सिंपली राइट dy एक तरफ और dx के साथ जितने भी x के टर्म्स हैं वो एक तरफ। बेसिकली वी आर जस्ट सेपरेटिंग द वेरिएबल्स एंड देन वी विल इंटीग्रेट बोथ साइड्स। तो इधर तो था 1 dy, 1 का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, 1 का तो जाएगा वही से y जो भी है y, हां। और 1 minus cos x upon 1 plus cos x का कोई डायरेक्ट तो हमारे पास फार्मूला है नहीं, तो वी विल यूज ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी। 1 तो 2 sin x, हां 2 sin स्क्वायर, 2 x 2, x 2 और 2 cos स्क्वायर x upon 2 cos स्क्वायर x 2, सो दिस एंड दिस कैंसिल्स आउट, you get tan square x by 2. Yes, sir. It implies y is equals to, अब देखो, tan square x by 2 का भी कोई direct formula नहीं है. तो हम क्या करते हैं, tan square x by 2 भी अगर लिख देते हैं, sec square x by 2 minus 1. हाँ जी सर. अब sec square x by 2 का integration. So, ये हो जाएगा tan x by 2. Tan x by 2. Upon half. Derivative of x by 2, that is half. Very good. बहुत बढ़िया युवराज. और 1 का integration क्या हो जाएगा, x? X, हाँ. So the answer is 2 tan x by 2 minus x plus c. Copy कर लो. Now in question number 2, we are given dy by dx equals to under root of 4 minus y square. तो इसमें हम क्या करेंगे? dy के साथ y वाले term ले जाएंगे. और dx के साथ कोई टर्म तो है नहीं x का, तो उसको आइसोलेट कर देंगे. नाउ वी इंटीग्रेट बोथ साइड्स, राइट हैंड साइड पे तो हो जाएगा x, राइट x, और लेफ्ट हैंड साइड पे यहां फार्मूला है, लेफ्ट हैंड साइड पे sin, ये फार्मूला है a स्क्वायर माइनस x स्क्वायर अंडर रूट में, ये होगा sin इनवर्स x / a, sin इनवर्स x / a. हां जी सर, वही मैं बोल रहा था. सो दिस विल गिव यू sin इनवर्स y upon 2 and plus c. Copy कर लो. Now see in question number 3, we are given dy by dx plus y equal to 1. तो इसमें हम क्या करेंगे, पहले dy by dx को एक तरफ लेके आएंगे और फिर variable separate करेंगे, right? Right, and then we integrate both sides. So right hand side में फिर से x हो जाएगा. Left hand side में क्या है? log 1 minus y divided by the derivative of 1 minus y, which is minus 1. तो मेरे पास आ जाएगा minus log of 1 minus y equal to x plus c. Yeah. अब देखो इसमें आप जब minus उधर लेके जाओगे तो ये हो जाएगा log of 1 minus y is equal to minus x minus c. तो 1 minus y हो जाएगा आपके पास e to power of minus x minus c. Means 1 minus y is equal to हो जाएगा आपके पास e to power of minus x into e to power of minus c. Yes, that sir. Will be some constant times of e to power minus x. Right? Right, sir. अब यहां से जब आप मॉड्यूलस हटाएंगे तो आप लिख दोगे 1 minus y is equal to plus minus k e to power minus x. Now plus minus k is also a constant. So you can write, yes, 1 plus minus k e to power x, इधर ले आओगे तो हो जाएगा minus plus k e to power minus x, which is equal to y. So straight away you can write that y is equals to 1, now plus minus constant, the constant, so some constant times of e to power minus x. So this is the final answer. Now see in question number 4, we will again first of all
सेपरेट डीएक्स एंड डीवाई विद रिस्पेक्टिव टर्म्स। उसके लिए हम क्या करते हैं, पहले हम इसको पूरा दूसरी तरफ ले जाते हैं, sec square y tan x dy, राइट। अब देखो यहाँ पे हमें जो tan y है इट शुड गो विद dy और tan x इधर आना चाहिए, तो इनको अपनी अपनी तरफ ले आते हैं, sec square x upon tan x dy is equal to minus sec square y, इधर tan x था dx था, तो दोनों में ये तो सर जाएगा, let tan x equal to root t, या इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, tan x इक्वल टू अगर आप t डालते हो तो sec square x dx हो जाता है dt, हां जी, तो dt by t, और tan y को आप p ले लो, अगर p फॉर पटना तो sec square y dy हो जाएगा dp। इसका मतलब log ऑफ t इज इक्वल टू माइनस log ऑफ p प्लस कांस्टेंट की जगह log ऑफ c लिख सकते हैं, हां जी, तो log ऑफ t प्लस log ऑफ p इज इक्वल टू log ऑफ c, यस सर, मींस log ऑफ t टाइम्स ऑफ p, तो tp लिख दूं, हां जी, इसका मतलब tp इज इक्वल टू कांस्टेंट। अब t क्या था, tan x, और p क्या था, tan y, इज इक्वल टू कांस्टेंट, अगर आप प्लस माइनस कांस्टेंट भी लिखते हो तो भी रहेगा तो कांस्टेंट ही, राइट। सो दिस इज द फाइनल आंसर। नाउ सी इन क्वेश्चन नंबर 5 हमें फिर से इंटीग्रेट करना होगा, बट बिफोर दैट हमें क्या करना है, इसको वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में लेके आना है। तो सबसे पहले मैं इंटीग्रेट करने के लिए लेफ्ट हैंड साइड पे आ जाएगा आपका वाई, और राइट हैंड साइड में देखो अगर मैं ई टू पावर एक्स प्लस ई टू पावर माइनस एक्स को टी लूंगा, उसका डेरिवेटिव हो जाएगा e टू पावर x माइनस e टू पावर माइनस x इज इक्वल टू dt ओवर dx, राइट, तो जाएगा dt अपॉन t, सो वी गेट y इज इक्वल टू log ऑफ t, और t की जगह डाल देते हैं e टू पावर x प्लस e टू पावर माइनस x प्लस c, हां जी। क्वेश्चन नंबर 6 वी कैन राइट dy अपॉन 1 प्लस y स्क्वायर, और इधर 1 प्लस x स्क्वायर को dx के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, राइट, वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म है ये, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, हां जी सर, लेफ्ट हैंड साइड पे हो जाएगा tan इनवर्स y, और राइट हैंड साइड पे 1 का हो गया x, और x का हो गया x³/3 प्लस c, व्हिच इज द रिक्वायर्ड आंसर। नाउ इन क्वेश्चन नंबर 7 हमारे पास है y log y dx इक्वल्स टू माइनस इक्वल्स टू x dy, ठीक है, इक्वल्स टू x dy, तो dx के साथ आप x का टर्म ले आओ और dy के साथ y वाले टर्म ले जाओ, और उसके बाद दोनों तरफ इंटीग्रेट कर देंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे क्या आ गया log of x, और राइट हैंड साइड में आप पहले log y को t ले लोगे, तो 1 upon y dy हो गया आपका dt, सो दिस विल बी dt upon t, इट इंप्लाइज हमारे पास आ जाएगा लेफ्ट हैंड साइड log x, और राइट हैंड साइड आ जाएगा log t और प्लस log c, देखो कांस्टेंट को भी log c ले लो, सो दैट नेक्स्ट स्टेप में ये हो जाएगा आपके पास log a प्लस log b हो जाएगा log of a b, हाँ जी, इट मींस x इज इक्वल टू tc, तो t क्या आपका log y, तो log y इनटू कांस्टेंट c, फिनिश। नाउ इन क्वेश्चन नंबर 8 x टू पावर 5 dy by dx equals to minus y टू पावर 5, तो dy के नीचे आप ले आओ y टू पावर 5, यस, और माइनस dx के नीचे ले जाओ x टू पावर 5, राइट, राइट सर, log y टू पावर, नो log नहीं लगाना यहाँ पे, पहले पावर में लेके आएंगे इसको, ये तो गलती होती है, log तो तभी लगता है जब हमारे पास x की पावर 1 हो नीचे,
हाँ जी, याद आ गया। हाँ, तो ये हो जाएगा वाइट पावर माइनस फोर अपॉन माइनस फोर माइनस एक्स टू पावर माइनस फोर अपॉन माइनस फोर प्लस सी। तो मेरे पास ये आ गया माइनस वन अपॉन फोर वाई टू पावर फोर इज इक्वल टू वन अपॉन फोर एक्स टू पावर फोर प्लस सी। ठीक इसको भी आप ऐसे भी छोड़ सकते हो। है सर। सर कब लॉग लेते हैं? जब नीचे वन होता है जब हाँ जब वन अपॉन एक्स आता है वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन करोगे देन तो ओनली यू विल लॉग राइट एक्स राइट होगा। लॉग एक्स। अच्छा देखो इस क्वेश्चन में एक सेकंड सी इन दिस क्वेश्चन वी विल सिंपली टेक डीएक्स टू अदर साइड यस सर, साइन इनवर्स एक्स डी है। हाँ और इंटीग्रेट कर देंगे। इंटीग्रेट जी, तो करने के ये लिए यहां पे बाई पार्ट्स लगाएंगे वन करके हाँ साइन जी इनवर्स एक्स को फर्स्ट फंक्शन और वन को सेकंड फंक्शन। लेफ्ट हैंड यस साइड पे आ जाएगा वाई राइट हैंड साइड पे आ जाएगा सर। बाई पार्ट्स फर्स्ट फंक्शन इंटू इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड फंक्शन माइनस डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट फंक्शन इंटू इंटीग्रेशन ऑफ सेकंड फंक्शन एंड देन होल इंटीग्रेट। डू यू रिमेम्बर दिस फॉर्मूला? गुड। यस सर। सो वी गेट दिस एज साइन इनवर्स एक्स इंटू एक्स। तो ये हो जाएगा एक्स साइन इनवर्स एक्स माइनस साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव हो गया वन अपॉन वन माइनस एक्स स्क्वायर और इसका हो गया एक्स। तो यहाँ पे एक्स लिख देता हूँ। नाउ बेसिकली हमें इसको इंटीग्रेट करना है। तो इसको इंटीग्रेट करने के लिए हम क्या करते हैं वी पुट अंडर रूट ऑफ वन माइनस एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू टी। यस तो वन माइनस एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा टी स्क्वायर। तो माइनस टू एक्स डी एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया टू टी डी टी। टू से टू कट गया इसका मतलब माइनस एक्स डी एक्स की जगह आ गया टी डी टी। तो ये जो माइनस एक्स और डी एक्स आ जाएगा टी डी टी। तो ये बन जाएगा वाई इज इक्वल टू एक्स साइन इनवर्स एक्स तो पहले से था और ये हो जाएगा प्लस टी डी टी और नीचे आ गया टी। टी से टी काट दो तो डी टी यानी कि डी टी का इंटीग्रेशन तो वन हो गया हाँ जी, सॉरी वन डी टी का इंटीग्रेशन टी हो नहीं गया नहीं ये हो गया। और ये हो गया एक्स साइन इनवर्स एक्स और प्लस टी की जगह आप लिख देंगे अंडर रूट ऑफ वन माइनस एक्स स्क्वायर। हाँ जी सर। सीन क्वेश्चन नंबर 10। फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे इसके उस इस तरफ को एक पार्ट को दूसरी तरफ ले जाएंगे इसको। अब यहाँ पे है ले, वन माइनस ई टू पावर एक्स तो उधर क्या हो जाएगा माइनस ऑफ दिस। तो हम इसको लिख देते हैं ई टू पावर एक्स माइनस वन इंटू ठीक सेक्स स्क्वायर वाई डी वाई। अब लेफ्ट हैंड साइड में टेन वाई का कोई जरूरत नहीं है उसको राइट हैंड साइड ले जाते हैं और राइट हैंड साइड से ई टू पावर माइनस ई टू पावर एक्स माइनस वन को लेफ्ट हैंड साइड में ले जाते हैं। कैन वी डू दिस? यस सर। अब हम क्या करेंगे दोनों तरफ इंटीग्रेट करेंगे। सो व्हेन आई इंटीग्रेट बोथ साइड्स इसमें डिनोमिनेटर को टी ले लेंगे तो उसमें भी ले लेंगे न्यूमरेटर आ जाएगा डी टी अपॉन टी हो जाएगा ये। बाय टी। और इधर को हाँ इसको अगर हम जी, पी ले लें वो भी हो जाएगा डी टी बाय टी। डी टी बाय टी, डी हाँ पी बाई पी इट डी टी बाय इंप्लाइज टी, हमारे ठीक पास आ जाएगा लॉग ऑफ टी इज है। इक्वल टू लॉग ऑफ पी ई प्लस लॉग ऑफ सी। प्लस लॉग। सो बेसिकली हो जाएगा लॉग ऑफ टी इज इक्वल टू पी सी। यस सर, तो टी इक्वल टू पी सी हो जाएगा। टी इज इक्वल टू पी सी आ गया। और टी क्या था आपका ई टू अब पावर एक्स माइनस वन यस इज इक्वल टू टेन वाई। तो सी टेन वाई लिख देते हैं ये भी आप छोड़ सकते हो।